हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे किचन में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी वेरी हेल्दी दाल पालक। दाल में प्रोटीन होता है और पालक में आयरन। मैंने दाल पालक बनाने के लिए कौन कौन से सामान लिए, आइए देखते हैं। दाल पालक बनाने के लिए मैंने लिया है ये 150 ग्राम मूंग की दाल है 150 ग्राम, जिसको मैंने आधे घंटे भिगो लिया है, भिगो के रखा हुआ है। ये भीगा हुआ है, देख सकते हैं आप। मैंने लिया है 100 ग्राम पालक है, जिसके पत्ते को मैंने अच्छे से धो के और छोटे टुकड़ों में काट लिया है। छौंकने के लिए मैंने लिया है ये 4 लहसुन है, जिसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। जीरा है, जीरा आधा चम्मच लिया है। गरम मसाला लिया है आधा चम्मच, और ये मैंने आधे से थोड़ा ज़्यादा लिया है लाल मिर्ची पाउडर। मैं इसको घी में बनाऊंगी, हम इसको तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन दाल घी में ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो मैं इसको घी में बनाऊंगी। नमक लिया है स्वाद अनुसार। हल्दी लिया है आधा चम्मच हल्दी, और ये 2 टमाटर हैं जिनको मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, और ये हींग है। दोस्तों, मैं इसको प्रेशर कुकर में बनाऊंगी। मैंने कुकर गैस पे रख दिया है, और मैं इसमें अब ये घी डालूंगी, जो मैंने 1 बड़ा चम्मच लिया हुआ है। घी को पिघला लेंगे। घी गरम हो गया है, मैं इसमें चुटकी भर हींग डाल दूंगी, और मैं इसमें ये लाल साबुत मिर्ची का भी यूज़ कर रही हूँ। इसमें हरी मिर्ची भी यूज़ कर सकते हैं, इसको भी डाल दूंगी। और ये लहसुन, जिसको मैं ब्राउन कर लूँगी। और जैसे ही लहसुन ब्राउन हो जाए, इसमें मैं जीरा डाल दूंगी। अभी ये लहसुन ब्राउन हो रहा है। लहसुन ब्राउन हो गया है, और इसकी खुशबू भी आने लगी है अच्छी। लहसुन के तड़के से दाल बहुत टेस्टी हो जाता है। अब मैं इसमें जीरा डाल दूंगी, इसको भी ब्राउन होने देंगे, और ये टमाटर डाल देंगे। और जैसे ही टमाटर सॉफ्ट हो जाए, हम इसमें ये मूंग की दाल डाल देंगे, जो पहले से भिगो के रखी है, और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये दाल पालक हम अरहर की दाल में और चने की दाल में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसमें मूंग दाल का यूज़ कर रही हूँ। अब ये पालक ऐड कर देंगे इसमें। दोस्तों, पालक में पहले से बहुत पानी होता है, और इसमें थोड़ा नमक भी होता है, तो हम जब इसमें नमक डालें तो थोड़ा नमक कम डालें, हो सकता है नमक आपका तेज हो जाए। अब हम इसमें एक एक करके मसाले डाल देंगे। जैसे ये नमक डाल देंगे, लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे, हल्दी पाउडर, और इनको मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये पालक बिल्कुल ही, इसमें आप देख सकते हैं गल गया है पालक अच्छे से। अब मैं इसमें पानी डाल दूंगी, और पानी इतना ही डालूंगी कि जो हमारी दाल है ये इसके बिल्कुल पानी के नीचे आ जाए। इस तरीके से देखिए, पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे। और अब हम इसको बंद कर देंगे, और 2 विसिल में इसको गैस पे बंद कर देंगे। फ्रेंड्स, मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है, और मैंने बिल्कुल मीडियम आंच कर दिया है। जैसे ही इसमें 2 विसिल लग जाएगा, हम गैस बंद कर देंगे, क्योंकि मूंग की दाल जल्दी पक जाती है। दोस्तों, ये इसका प्रेशर निकल चुका है, देखिए बिल्कुल अच्छे से। अब हम इसका ढक्कन खोल देंगे, और देखेंगे हमारी दाल पकी कि नहीं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, दाल अच्छे से पक चुका है। अब ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है दाल हमारा, तो हम इसमें थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं ऊपर से। आपको गाढ़ी चाहिए दाल तो आप थोड़ी गाढ़ी रख लें, और अगर आपको थोड़ी पतली चाहिए तो इसमें थोड़ा सा वाटर मिला सकते हैं ऊपर से। दाल पक चुका है। अब मैं इसमें ये गरम मसाला डाल दूंगी ऊपर से, और इसको मिक्स कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, हमारी ये दाल पालक तैयार है बनके। अब हम इसको सर्व कर देंगे। फ्रेंड्स, टेस्टी और हेल्दी दाल पालक बनके तैयार है। हम इसको गरम गरम रोटी और चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी, आप मुझे मेरे चैनल पे ज़रूर कमेंट कीजिए, और अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियोस को मेरे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। एंजॉय कुकिंग। थैंक यू फ्रेंड्स।